अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और इंडिया की तारीख़ में तकरीबन 35 साल बाद ऐसे ख़तरनाक सैलाब तमाम दरियाओं के अंदर आ चुके हैं। इंडिया में अभी भी ये सैलाबी रेलें जारी हैं जो पाकिस्तान की तरफ आएंगे, लेकिन उससे पहले ही बहुत ज़्यादा तबाही हो चुकी है। करोड़ों नहीं बल्कि अरबों रुपए की किसानों की फसल वो दोनों तरफ पंजाब में तबाह व बर्बाद हो चुकी है। बल्कि फसलें तो छोड़ें, अब इंसानों को अपने माल मवेशी और घर बार भी हाथ धोने पड़े हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा सैलाब आया है कि कई देहात मुकम्मल तौर पे पानी में डूब गए हैं। सियालकोट नारोवाल साइड की बात करें तो वहाँ तो ये सैलाब बहुत ज़्यादा है, और बदकिस्मती से करतारपुर दरबार साहिब भी उसके अंदर सैलाब में डूब चुका है। तो हर तरफ एक बेबसी है और लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई मदद करने आएगा, लेकिन शायद ये इतने बड़े पैमाने पे सैलाबी तबाहकारियाँ हैं कि हुकूमत भी इससे कोई मदद ना कर पाए। लोग अपने तय ये कर सकते हैं कि जहाँ हैं वहीं रुकें। अच्छी बात तो ये है कि सियालकोट गुजरांवाला साइड का सैलाब जो है वो अभी कम है, लेकिन जो इंडिया से पानी आ रहा है उसके बाद ये मज़ीद तेज़ी के साथ दोबारा सैलाबी कैफ़ियत यहाँ पे बन जाएगी। मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ जो दरियाए रावी के किनारे थी वो इसकी लपेट में हैं, और उनके अंदर अच्छा खासा मतलब एक हाई रेड अलर्ट जारी हो चुका है, नुकसान होने का ख़दशा है। तो ये होता है जब आप कुदरत से छेड़खानी करते हैं। दरियाओं की ज़मीन पे सोसाइटीज़ बनाने वालों को आज पता चलेगा, और इनके अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाले भी चौकन्ने रहें, वरना अगले 10-15 सालों में इससे भी बड़े बड़े सैलाब आएंगे। लिहाजा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने वाले ज़रा एहतियात करें। मिल बांट के वो बंदर बांट हुकूमतों की तो होती रही, लेकिन कुदरत किसी को माफ़ नहीं करती। इसी तरह बात करें कि इंडिया से आने वाले सैलाबी रेलों में कई जानवर मवेशी भी आ गए। हत्ता कि हमने देखा कि कई बंदर भी इंडिया से वो सैलाब से मुतासिर होकर वो सियालकोट के रास्ते पाकिस्तान से दाखिल हो रहे थे। पाकपतन, कसूर, उकाड़ा, इन शहरों के अंदर सियालकोट, नारोवाल बड़े पैमाने पे फसलों की तबाही हुई है, और इंडिया से अभी मज़ीद सैलाबी रेलें दाखिल हो रहे हैं। कई इलाके तो ऐसे हैं कि जिनके अंदर पूरे गांव में शायद कोई एक आध छत ही नज़र आती है। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। मज़ीद अपडेट्स हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। कुछ इलाकों की वीडियोज़ हैं जो हमने इकट्ठी की हैं, लिहाजा आप देख लीजिए किस इलाके में इस वक्त क्या सूरत हाल है। ये देखो भाईजान, सियालकोट नाला नज़र आ रहा है, मुकम्मल भर गया, ये पानी बाहर आ रहा है। अंदर नहीं आंदा सुनदा नहीं। गड्डी कोई नहीं अकबर, अल्लाहु अकबर,
अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। चलो पास अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। चलो पास ट्रैक्टर ले आया